एक जादुई कार अपने आप चलती है और दूसरी कारों को टक्कर मारती है। लोग हैरान रह जाते हैं। कार में बैठी लड़की कहती है, ये मैंने नहीं किया। वो देखती है कि कार का शीशा अपने आप बंद हो रहा है। वो बाहर निकलने की कोशिश करती है लेकिन दरवाजा नहीं खुलता। तभी कार अचानक एक रेस में शामिल हो जाती है। दूसरी ओर एक लड़का भी रेस की तैयारी कर रहा होता है। रेस शुरू होती है लेकिन लड़की के पास कार का कोई कंट्रोल नहीं होता। दोनों कारें तेजी से दौड़ती हैं, पीछा करती हैं। लड़का एक टक्कर मारकर आगे निकल जाता है लेकिन जादुई कार अचानक उल्टी होकर फिर से तेजी से लौटती है। आखिर में दोनों कारें एक साथ एक आते हैं में मिनी कार खंभे से टकराती हैं और कैसे भी करके जादुई मिनी कार रेस जीत जाती है। अगले दिन कार को रिपेयरिंग के लिए ले जाया जाती है। आगे की कहानी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।